चलो मैं आपको बता देती हूँ कि आज हमें किसके बारे में चर्चा करेंगे, जानवरों के बारे में। किसके बारे में? जानवरों के बारे में। जानवरों को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? एनिमल। क्या बोलते हैं? एनिमल। अब आपके आसपास में ना जानवर रहते हैं, आपको पता है कि जानवर कौन कौन से होते हैं? अगर नहीं पता हो ना तो मैं आपको बता देती हूँ, ठीक है? अब आप मेरे को बताओ, आपने कहीं पर भी बिल्ली देखी है? देखी है क्या? और गाय? गाय देखी है? और भैंस देखी है आपने? भैंस आपके घर पे है? और ऊंट किसी ने देखा है? हाँ, आपके गांव में या आपके घर पे है क्या किसी के? अच्छा, ठीक है। तो जैसे गाय है, भैंस है, बिल्ली है, ऊंट है, ये सभी क्या है? जानवर। ठीक है? हाँ, अब मैं आपको ना कुछ चित्र दिखा रही हूँ जानवरों के बारे में, ठीक है? कुछ तो ना जैसे हमारे घर पे जानवर रहते हैं वो होते हैं, और कुछ ऐसे होते हैं कि जो जंगलों में रहते हैं। घर पे रहते हैं, उन जानवरों को क्या करते हैं? पालते हैं, ठीक है? जो हम कोई भी जानवर को पालेंगे तो उन जानवरों को हम क्या कहेंगे? पालतू जानवर। क्या कहेंगे? पालतू जानवर। और जो जानवर जंगलों में रहते हैं उनको हम बोलेंगे जंगली जानवर, ठीक है? अब मैं आपको देखो चित्र दिखा रही हूँ। जैसे पालतू जानवरों में घोड़ा, ऊंट। अब आप साथ में इनको चित्र भी देखो, ये बैल है, ठीक है? बैल। और ये है गाय, ठीक है? और ये है बकरी, ये है खरगोश, ये है भेड़, और ये है बिल्ली, और ये है सूअर, और ये है कुत्ता। वेरी गुड। और ये है भैंस, और ये है गाय, ठीक है? ये सभी जो जितने भी जानवर हैं वो सभी के सभी क्या है? पालतू जानवर हैं। कैसे हैं? अब हम कुछ जानवर जो जंगलों में रहते हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। हाँ, देखो ये क्या है? बाघ, जिसको हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? टाइगर। क्या बोलते हैं? टाइगर। और ये क्या है? शेर। और ये क्या है? एलिफेंट, हाथी। और ये है तेंदुआ, ये है गैंडा, और ये है लोमड़ी, और ये है हिरण, और ये है भालू, और ये है सियार, ये है बंदर, और ये है दरियाई घोड़ा, और ये है भेड़िया। अब आप इनमें से बताना मेरे को कि आपने कौन कौन से जानवर देखे हैं। खड़े होकर आप बताओ मेरे को, आपने बताओ इनमें से कि आपने कौन कौन से जानवर देखे हैं। बिल्ली, घोड़ा। वेरी गुड। बिल्ली देखी है? कहाँ पे देखी है आपने? आपके घर पे आती है, ठीक है? और घोड़ा कहाँ पे देखा है? अच्छा, शादी के अंदर देखा है, ठीक है? और बताओ, भैंस भी देखी है? कहाँ पे? अच्छा, आपके घर पे रहती है भैंस। और गाय भी है आपके घर पे? अच्छा, शाबाश, वेरी गुड। बैठो आप। हाँ, अब आप बताओ मेरे को, आपने कौन कौन सा जानवर देखा है? गाय, बिल्ली। अच्छा, शाबाश, वेरी गुड।